हेलो फ्रेंड्स, आई एम डैम श्योर आपको भी कभी न कभी अचानक से बहुत अधिक छींक, कहीं पे खुजली होना, आंखों से पानी आना, ये सब बहुत जरूर हुआ होगा। तो आज हम जानेंगे कि ऐसा क्यों होता है। तो ये सब होता है हिस्टामिन नामक एक केमिकल सब्सटेंस के कारण, और यह तब होता है तब हमारे शरीर में कोई बाहरी तत्व, कोई फॉरेन पार्टिकल एंट्री करता है, जैसे कि डस्ट। जब आपको याद होगा, जब हमें हमारे नाकों में कभी डस्ट चला जाता है तो हमें लगातार छींक आने लगते हैं। कभी हम कुछ तीखा खा लेते हैं तो हमें आंखों से पानी आने लगते हैं। ये सब फॉरेन पार्टिकल है जो कि हमारे बॉडी में आते हैं। तो इसका रिएक्शन हिस्टामिन, स्नीजिंग, खांसना, छींकना और आंखों से पानी आना के तरह दिखाई देता है।